My lovely mascots, I'm late for good about 3 minutes. A very warm good evening, everyone. How are you doing? Good evening, good evening, good evening. Kaise hai? How are you doing, my lovely kids? I hope you're all doing well. Let me switch on the comments. Today is a very interesting class, very nice class on Kingdom Monera. Kaise hai? How are you doing, every single one? Neat and Bones 2023. Let's get started. Monday, I will take a test for you on cell and the first chapter. Good evening. How are you doing? Kal main 2022 batch ka recap revision karwa rahi hu aur parso main aap logon ko मंडे आप लोगों का एक बहुत स्पेशल टेस्ट होने वाला है. गुड इवनिंग. चलिए मोनेरा को पूरी तरह से स्क्वैश करते खत्म करते. गाइस मेक श्योर दैट यू आर लाइकिंग शेयरिंग सब्सक्राइबिंग. प्लीज शेयर माय वीडियो विद ऑल योर फ्रेंड्स. यस एंड एवरीबडी हु डजंट हैव एन एक्सेस टू अ गुड टीचर. इज दैट क्लियर? लवली. वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस. So super duper amazing. Let's get started. I can read your comments, everybody. Then without even a second's delay, chaliye class ko shuru karte. My name is Dr. Vani. For those of you who don't know me, I'm the head of department of biology here at Vedantu. Been teaching for over 11 years now. This is my 11th straight year teaching. Lakhs of students across the country, taught thousands in our top medical college, and now making sure that every child in the remotest part of our country studies, has access to quality education, and totally believes in the power of education and how much a good education can change, how much is the power in the hands of education to be able to bring about a change in our country. So chaliye. Acha guys, by the way, if you have any problems, you want to get in touch with me on Telegram, you can do that at Vani Sood for Vedantu. And on Instagram rather. On Telegram, you can do it at Compassion and Gratitude. Good evening. I will check your Instagram. I've got great many things to tell you today. This is Your Action Matters, Young Warrior Yuva, as we call it. तो आपने क्या करना है? आपने प्लेज करनी है कि थर्ड वेव को आप आने नहीं देंगे. यू विल एक्ट अगेंस्ट कोविड-19. आई वॉन्ट माई बायोटोनियन मैस्कॉट्स टू विन दिस, राइट? वेदांतु एंड यूनिसेफ इज डूइंग दिस टुगेदर. सो आपको क्या करना है? yuva.org यंग वॉरियर पे जाना है या व्हाट्सएप पे YWA करके 9650414141 को भेज देना है एंड यू विल बिकम अ वॉरियर हु इज गोइंग टू स्टॉप द स्प्रेड ऑफ COVID-19 by getting more and more people in your community, in your area, vaccinated against COVID-19. Human reproduction beast mode on. 75 questions. Also, guys, आप हमेशा मुझे कहते रहते हो मैम फिजिक्स, मैम फिजिक्स, मैम फिजिक्स. श्योर शॉर्ट 150 प्लस इन फिजिक्स लास्ट 4-5 weeks बिफोर नीट 2021. क्या करना है? What is it that you must do? I've got our special friend Shreya sir to help us with that. That will happen tomorrow morning 10 AM. Don't forget. Right approach क्या होनी चाहिए नीट पेपर्स को सॉल्व करने की? कैसे सॉल्व करने चाहिए नीट के पेपर्स, स्पेशली मॉक टेस्ट पेपर्स में? What is the right approach? कल मैं एनिमल किंगडम का बैकलॉग कर रही हूँ, आप लोग भी आ जाइएगा. आपके लिए भी बढ़िया. तो 12th के लिए बैकलॉग कर रही हूँ मैं एनिमल किंगडम का और रिप्रोडक्टिव हेल्थ के एमसीक्यूज करवाऊंगी कल शाम को. सो इसी बात पे गाइस देखो सीनियर्स कैसे पढ़ रहे हैं. तेजस जागृति देखिए कैसे कैसे एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हैं, इतने ज्यादा एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हैं. चलिए फटाफट क्लास शुरू करें, इसी बात पे हो जाए. लाइक शेयर सब्सक्राइब, प्यार भरा दिल से आपका आता हुआ एक प्यारा सा लाइक शेयर सब्सक्राइब अभी के अभी हो जाए. Everybody, please make sure that you're liking, you're sharing, you're subscribing, because your love means the world to us. It really keeps us going and it really means the world to us. Righto, everybody. Perfecto. तो अगर आपने कर दिया है लाइक शेयर सब्सक्राइब तो इसी के साथ हम आगे बढ़ चलते हैं. डन. ओके, सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा. और गाइस ये जो दिख रहा है ना यहाँ वैदिक मैथ्स की वर्कशॉप है, फ्रेंच की वर्कशॉप है, ज्वाइन कर लीजिए. प्रो मेंबरशिप वालों के लिए फ्री. एंड ऑलवेज रिमेंबर वेदांतु हैज ओनली वन थिंग इन माइंड. मैं 10 साल से आई एम वर्किंग विद वंशिस और आनंद सपूर के सभी. ओनली वर्क विद दिस वन मिशन, वन जील, वन एंथुजियाज्म. एंड दैट वन थिंग इज वी हैव टू मेक श्योर दैट एवरी सिंगल चाइल्ड इन आर कंट्री स्टडीज. वी हैव टू मेक श्योर दैट क्वालिटी एजुकेशन बिकम्स एक्सेसिबल. स्टूडेंट्स हैव एक्सेस टू क्वालिटी एजुकेशन.
students study. This is the Vedanta Improvement Promise, and we promise we will improve you. We promise हम deliver करेंगे. इसीलिए हमने आप लोगों के लिए शुरू किया है, you know, spiritual quotient, emotional quotient, well-being तो शुरू किया है. Pro membership 11th. प्लीज फिजिक्स केमिस्ट्री को अवॉइड मत करो. प्लीज आप ये सोचो, जस्ट वन मोर मिनट ऑफ योर टाइम आई एम टेकिंग, आप ये सोचिए कि अगर आपको एक फिजिक्स के टॉपिक के लिए जिस बैच में आप हो, दैट यू आर गेटिंग, अपार्ट फ्रॉम दैट यू आर गेटिंग 10 मोर लाइव लेक्चर्स और 15 मोर लाइव लेक्चर्स. आप केमिस्ट्री के एक टॉपिक में फंस गए, आपको लाइव लेक्चर में समझ में आ गया, बट यू नीडेड टू रिवाइज, यू गेट लाइव लेक्चर्स, दैट इज चैप्टर वाइज माइक्रो कोर्सेस फ्री. You will get 20 hours per week. Aisa nahi kam classes, 20 hours per week along with Vani ma'am's classes. In your grade 11th, you will get 14 books home delivered at your address. You will get 20 tests taki aapko pata chale where is it that you are making mistakes. आपके क्लास टीचर्स आपके डाउट्स लेंगे, आपको आफ्टर द क्लास डाउट सपोर्ट मिलेगा ऐप पे. ऑल ऑफ दिस so that you are able to study revision classes, recording classes, live classes, micro courses, ghar pe books aana, test, discussions, analysis of test, handwritten notes of the teachers, live classes, in-class doubts, post-class doubts, mentorship at a price of 2700 for physics, chemistry and bio along with KVPY which is free, along with term 1, term 2 of board exams which is free. Don't miss this. प्लीज या तो इससे बेहतर कुछ ढूंढ लो, इसको मिस मत करो. जस्ट 5 rupees पर आवर गाइस. कोड याद रखिए VD Pro एंड द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. सो दिस इज आवर चैनल, यू गो टू द होम पेज ऑफ आवर चैनल, क्लिक हियर एंड बिलो द लेक्चर इज द प्रो मेंबरशिप. VKVPY कोड लगाकर आप सिर्फ KVPY की तैयारी कर सकते हैं. इफ यू वांट टू गो टू ISERS, बट विद दिस KVPY इज आल्सो फ्री. VKVPY इज KVPY का कोड. ट्राई दिस फॉर 1 month. डोंट फॉरगेट दिस. और अगर आपको KVPY लेना है, द कोड इज V, दैट मीन्स वानी. KVPY विल बिकम फॉर 4000, बट इट्स बेटर दैट यू टेक दिस प्रो मेंबरशिप एंड यू गेट दिस फॉर फ्री. नाउ लेट्स गेट टू आवर क्लासेस इन अ लॉट ऑफ डेप्थ. मैं आपको ये डिटेल में बता चुकी हूँ. चलिए क्विकली हम अपनी क्लासेस की तरफ बढ़ते हैं. तो आपको KVPY का कोड पता है, VKVPY. VKVPY इज योर कोड. राइट हो सी सो मेनी क्लासेस यू विल हैव. माइक्रो कोर्सेज आपके चलेंगे, ये सारी क्लासेस चलेंगी. पहले आपका रिकैप करवा लें, लास्ट क्लास पढ़कर आए हो, क्या कहते हो? चलो फटाफट रिविजन मेंटी, क्विक रिविजन मेंटी. लास्ट क्लास वॉज सुपर अमेजिंग, बहुत कुछ पढ़ाया था, फिर आज की क्लास और मेंटी. स्पीड अप 3453 9659, रिविजन मेंटी 3453 9659 ऑन योर स्क्रीन्स. 3453, प्लीज गो टू menti.com. 3453 9659 3453 9659, starting in 5. Four, three, two, 3453 9651, and question number 1. Linnaeus, last class, don't forget this. And we move ahead.
and we move ahead quick, everybody, binomial nomenclature. Is that clear? You will never forget this. This is an important question. Law of limiting factor, Blackman ने दिया है, photosynthesis में होता है, यहाँ कहाँ से घुसा दिया आप लोगों ने, बताइए. Question number two, चलिए, and then we have to do monorhyme today's class. On your screens, please. Question number two, no talking, please. Make sure that you are liking, sharing, subscribing, becoming a part of the historic WeBiotonic. Smallest taxon of classification is, what is the smallest taxon? Is it kingdom, family, variety, species? Smallest one. Variety hai, species hai. Well done. Species. Well done. Species. Yeah, king. सबसे छोटा पूछा है. चलो. Next one. Question number three. It's very simple. Bentham and Hooker. Phylogenetic, numerical, artificial, natural. We've not done this. Let us see how many of you are reading and coming. This is not done exactly, Panchami. We have not done this. How many of you have been reading MCQs? How many of you have been solving? Well done. Phylogenetic system of classification nahi hai. Natural. It is the natural system of classification on the appearance which is there. Phylogenetic is evolutionary relationship. Is that clear? Phylogenetic is evolutionary. This is natural. Understood, everybody? Engler and Prandtl ने phylogenetic दिया था. किसने दिया था phylogenetic? बता दो मुझे, सारे बच्चे आज के बाद नहीं भूलेंगे. Engler and Prandtl. Write it down. Engler and Prandtl. Natural system was given by Bentham and Hooker. This is the lead about for today. Now we'll go to Monera. Monera is very, very important. Two questions. Minimum one will come from Monera. Just well done, Selva Kumar, Divya, Simran Rai. Lots of love back to you. Tanushree, Prisha, Patil, Sweetie, Devyanshi, Doctor, and Krishna Vaini. Krishna Vaini, I often talk to you on Telegram. It's so good to talk to you here on live YouTube and see you on the leaderboard. Super duper amazing. Let's go to our class and let's do the kingdom Monera. So you've revised with me. I will do the MCQs towards the end of the session. Everybody sit down, relax. Let us now move on and do kingdom Monera. So my handmade note series, let's get started. Starts now. What is Monera? Anybody which is one cell without a nucleus, which is usually referred to as bacteria. Is that clear? So let me tell you first of all, what is kingdom Monera? Who all come in kingdom Monera? So after me, write down in your copies, please. Kirtana, Divya, well done. Let us see. Ek end mein bhi ek aur aane wala hai. Leaderboard dekhte hain. Usme kitne bache mere? Achha karte. Mera na phone hi kharab hone wala hai. In bachchon ke chakkar mein. Mujhe lag rahe hain aise. राइट चलिए इसको यहाँ रखते हैं सो दैट इट डजंट स्लिप स्लिप करेगा भी तो यहीं पे गिरेगा टक टक करके आवाज करें मेरे फोन जाएंगे काम से चलिए यसो ओके वेरी सून आसमा बेटा वेरी वेरी सून आइए तो आते हैं किंगडम मोनेरा पे लेट मी राइट इट डाउन लाइक दिस वन सेकेंड सो आपको पता ही होना चाहिए किंगडम मोनेरा का मतलब क्या होता है इट इज यूनिसेलुलर बैक्टीरिया Right, what is kingdom Monera? It is unicellular bacteria. यही तो लिखा है First of all, उसमें क्या होगा It has a cell. Cell के पास क्या होता है अपना nucleus होता है Right, everybody? Cell के पास होता है अपना nucleus. पर यहाँ क्या problem है यहाँ problem ये है कि ये nucleus नहीं है So it is unicellular without nucleus. एक तो वो unicellular है और ऊपर से it has no nucleus. Is that clear? Say yes, ma'am. Is that clear, everybody? Perfect. Yes.
So if that's clear, just say yes, ma'am. It is 100% clear to everybody. Chaliye. So let me read it out for each one of you. It is unicellular organisms. Yes, you are 100% clear. And इनके पास nucleus नहीं होता. अब इनके पास बाहर जो है ना एक wall होगी. बाहर क्या होगी इनके पास? देयर विल बी अ वॉल. और ये वॉल किसकी बनी होगी? ये वॉल बनी होगी पेप्टिडोग्लाइकन्स की. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड. किसकी बनी होती है वॉल? पेप्टिडोग्लाइकन्स. इन द नेक्स्ट हाफ एन आवर वी विल कम टू वन मोर एमसीक्यू जो आज की क्लास के ऊपर बेस्ड होगा. पेप्टिडोग्लाइकन्स. पेप्टिडोग्लाइकन्स कौन से होते हैं? पेप्टिडोग्लाइकन्स होते हैं नैग एन एसिटाइल ग्लूकोज अमीन. और एक और पेप्टिडोग्लाइकन होता है जिसका नाम होता है नैम एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड. वेल डन. आई कैन सी सुब्रन यादव ने सही आंसर दिया. सुब्रन वेल डन. इट इज मेड अप ऑफ नैग नैम. सो यूनिसेलुलर पेप्टिडोग्लाइकन है. पेप्टिडोग्लाइकन इज ऑलवेज. अगर आपने कभी बकेट देखी है या अगर आपने कोई भी चीज़ देखी है, अगर आप उसमें थोड़ा सा पानी भर के रख दोगे और यू नो आफ्टर सम टाइम यू कम एंड टच इट, अंदर बहुत स्टिकी हो जाता है. सो बैक्टीरिया ऑफन स्टिक टू ईच अदर. अगर आपने पानी भी भर के रखा है, आपने देखा होगा आफ्टर सम टाइम इट टर्न्स वेरी स्टिकी इन साइड. सो बैक्टीरिया ऑफन हैव अ अबिलिटी टू स्टिक टू ईच अदर. दिस अबिलिटी ऑफ द बैक्टीरिया टू स्टिक टू ईच अदर इज बिकॉज ऑफ म्यूसिलेज. Why is this ability there to stick to each other? Because of something which is referred to as mucilage. What is it called? It is referred to as mucilage. So they have mucilage. What do you mean by prokaryote? Prokaryote means that they don't have a DNA which is packed in the form of a nucleus. Inke paas DNA nahi hota. Is that clear, Vanilla? इनके पास डीएनए नहीं. इस डीएनए इनके पास डीएनए होता है मतलब न्यूक्लियस के फॉर्म में नहीं होता. दैट इज कॉल्ड द न्यूक्लियोइड. इट इज ऑल्सो रेफर टू एज इनसीपियंट न्यूक्लियस. इट इज ऑल्सो रेफर टू एज फिब्रिलर. फाइबर की तरह होते हैं फिब्रिलर न्यूक्लियस. इनसीपियंट मतलब ओल्ड, क्योंकि ये प्रोकैरियोट्स है तो वो पहले आए थे. ये वर्ड्स प्लीज याद रखिए. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो दे हैव स्टिकी म्यूसिलेज. दे हैव नैगनैम सेल वॉल मेड अप ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन्स. दे डोंट हैव अ न्यूक्लियस. द न्यूक्लियस इज नॉट देयर एंड इंस्टेड द डीएनए इज रेफर टू एज अ न्यूक्लियोइड, एज अ इनसीपियंट न्यूक्लियस, एज अ फिब्रिलर न्यूक्लियस. न्यूक्लियोइड, इनसीपियंट न्यूक्लियस एंड अ फिब्रिलर न्यूक्लियस, दीज वर्ड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. दे डू हैव राइबोसोम्स. इनके राइबोसोम्स होते हैं 70s. अगर मैं यूकैरियोट्स की बात करूंगी, मैंने सेल में आपको पढ़ाया है, अगर मैं यूकैरियोट्स की बात करूंगी तो उनके राइबोसोम्स में बोलूंगी 30s. इनके पास 70s होता है. इनके पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गॉल्जी अपैरेटस, ऑर्गेनेलीज नहीं होते. सो दे डोंट हैव एन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, दे डोंट हैव अ गॉल्जी अपैरेटस, दे डोंट हैव lysosomes. Let's come to the mode of nutrition. Very important. This is a very important mind map. Please इस mind map पे focus कीजिए. ये एक बहुत ज़्यादा important mind map है. ठीक है? Please इस पे focus कीजिए. एक बहुत ज़्यादा important mind map है. तो nutrition किस किस type का होता है बच्चों? Right? Everybody? Understood? Excellent. Yes? चले मेरे बच्चों बड़े आगे. बच्चों एक बार यो मैम तो कर दो. कृष्णा वेनी का मैसेज आ रहा है, यो मैम तो करो. चलो जल्दी से प्यार से यो मैम. चले आगे. मुझे मैसेज नहीं दिखते बेटा आपके छोटे, तब तक वो स्क्रीन बंद हो जाती है. यो मैम चलो. न्यूट्रिशन बेटा, सबसे पहले कुछ बैक्टीरिया ऐसे होंगे जो अपने आप अपना खाना बनाएंगे, जो अपने आप अपना खाना इनऑर्गेनिक मटेरियल से बना सकते हैं, उनको मैं ऑटोट्रोफिक कहूंगी. लास्ट टाइम क्लियर कर लो. इसमें से एक क्वेश्चन आपके एमसीक्यू में पक्का आना है. मतलब इसको आप प्लस फोर कर लो. इसको आप 100% प्लस फोर कर लो. सो जो अपना खुद का खाना बनाते हैं फ्रॉम इनऑर्गेनिक सब्सट्रेट्स, उनको हम ऑटोट्रोफ कहते हैं. जो डेड डिकेइंग मटेरियल से खाना बनाएंगे उनको हम सैप्रोफाइट्स कहेंगे. जो किसी और पे डिपेंडेंट होंगे, वो लिविंग ऑर्गेनिज्म हो या डेड हो, उस पे डिपेंडेंट होंगे. राइट? जो डेड से लेंगे वो सैप्रोफाइट्स, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट होंगे उनको पैरासाइट्स कहते हैं. ऑटोट्रोफिक जो है वो अपना खाना खुद बनाते हैं इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से.
जो डेड डिकेइंग के ऊपर डिपेंडेंट होंगे उसको सैप्रोफाइट्स कहेंगे, जो अपने आप अपना खाना इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से बनाएंगे उनको ऑटोट्रोफिक कहेंगे, जो किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट होंगे जैसे टेपवर्म हमारी बॉडी पर डिपेंडेंट है पर वो बैक्टीरिया नहीं है, जैसे लाइस हमारी बॉडी पर डिपेंडेंट है पर वो बैक्टीरिया नहीं है. आई रिपीट इट इन इंग्लिश फॉर ऑल माई इंग्लिश स्पीकिंग ऑडियंस, इफ यू आर एबल टू मेक योर ओन फूड यूर ऑटोट्रोफिक फ्रॉम इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, इफ यू डिपेंडेंट ऑन अ डेड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म it's called saprophyte, if you're dependent on a living organism it's called as parasites. Please write a you on the chat section, write a gotcha on the chat section, be quick with it. If the substance is getting made from substances like nitrates, nitrites, ammonia, if they depend on substances like nitrates, if they depend on substances like H2S, if they depend on substances like nitrite, ammonia, so they are making their own food, that means synthetic. But they are making their own food from chemicals, that is called as chemosynthetic. If they make their food from inorganic substances, autotrophic. If they make their food from chemical substances like nitrates, nitrites, it is called as chemosynthetic. How many of you understood? Give me a you on the chat section. Give me a you on the chat section. Is that clear? If you are able to make your food from inorganic substances, it is referred to as like nitrates, nitrites, ammonia. It's called as chemosynthetic. Chemical se aapne khana banaya hai. Right? Agar aap apna khana khud inorganic substances se le rahe ho, agar aap unko oxidize karke khana bana rahe ho, to wo chemosynthetic hai. Aur agar if you're in a position like in our gut, in our intestines, lactobacilli is there. In our intestines, sometimes E. coli is there. They live in our body, but they also make vitamins for us. That is referred to as symbiosis. Sym means together, bio means life. It's referred to as symbiosis. It's referred to as symbiosis. What is it called? Sim means together, bio means life. If you live in association with the other organisms, you derive nutrients from them. That's called symbiosis. So there are five types. If you're able to make your own food from inorganic substances, autotroph. If you're dependent on dead decaying material, saprophytes. If you're dependent on a living organism, sucking nutrition from them, parasites. If you're oxidizing nitrates, nitrites, ammonia, chemosynthetic. If you're living in harmony with another organism like the gut bacteria in humans, it is referred to as symbionts. Let us now come to specific kingdom Monera. I hope the nutrition is 100% clear to everybody. How do they reproduce? The most common method, which is a favorite MCQ question, is fission. You divide into two. What is the most common method, my lovely kids? It is fission. Just divide into two. The fission is an asexual method. But if there are two bacteria who come together, let me write this down for you. Thanks, Vaishali. Thanks, my dear Shorya. So if there are two bacteria and these two bacteria are exchanging material, this is called as conjugation. It is a type of sexual reproduction which occurs in bacteria. If there are two bacteria and these two bacteria are able to exchange information, it is referred to as conjugation. What is it referred to as? Conjugation. So let us start from the beginning. I told you what is Monera. I defined Monera. I told you about unicellular, about not having a nucleus. I told you in detail about NAGNAM. Peptidoglycans. I then came to it in a lot of detail that they have the sticky mucilage. Then I came in detail and told you about fibrillar nucleus, nucleoid, incipient nucleus. We talked about five types of nutrition. Then we came to reproduction. What are the common method of reproduction? Asexual, by fission. If they exchange material, it is called as conjugation. See what is written? DNA transfer from one bacteria to other. This usually occurs, right, when the bacteria wants to do exchange of information. मान लीजिए एक के पास antibiotic resistance की gene है, तो उसको दूसरे को देनी है antibiotic resistance की gene है. How will it give the thing? जैसे plasmid है एक के पास antibiotic resistance का plasmid, it will have to do something which is called as conjugation. कई बार बाहर अनफेवरेबल कंडीशंस आती हैं. कई बार बाहर क्या होती हैं? कंडीशंस आर अनफेवरेबल इन विच यू नॉट एबल टू रिप्रोड्यूस. तब बैक्टीरिया अपने बाहर बहुत सारी कवरिंग चढ़ा लेगा. तब बैक्टीरिया अपने बाहर बहुत सारी कवरिंग चढ़ा लेगा. राइट एवरीबडी? डन? इज दैट क्लियर? तो अपने बाहर बहुत सारी कवरिंग चढ़ा लेगा.
इज दैट क्लियर एवरीबडी? उस कवरिंग को आप क्या बोलोगे जो उसने कवरिंग चढ़ाई है? दैट इज कॉल्ड अ स्पोरुलेशन, स्पोर बन जाएंगे, स्पोरुलेशन. तो जब भी अनफेवरेबल कंडीशन होगी, इट विल बी एबल टू सर्वाइव इन दैट अनफेवरेबल कंडीशन. इज दैट क्लियर एवरीबडी? इज दैट क्लियर एवरीबडी? तो वो अनफेवरेबल कंडीशन में सर्वाइव कर पाएगा, इसे हम स्पोरुलेशन कहते हैं. लोकोमोशन हैपन्स विद द हेल्प ऑफ फ्लैजेला. फ्लैजेला जो है आपका फ्लैजेलिन का बना होता है. लोकोमोशन के लिए फ्लैजेला होता है. तो दोबारा कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं. सबसे पहले मैंने आपको बोला एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं होगा, लाइसोसोम नहीं होगा. मैंने आपको बोला राइबोसोम्स होगा, पर राइबोसोम सिर्फ 70S होगा. कौन सा राइबोसोम होगा बच्चों? ओनली 70S. रिप्रोडक्शन करेगा विद द हेल्प ऑफ एसेक्सुअल मेथड विच इज फिशन. रिप्रोडक्शन करेगा सेक्सुअल मेथड. मेरे साथ साथ नोट्स बनाओ बेटा, मेक नोट्स अलॉन्ग विद मी. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा कंजुगेशन की वजह से, डीएनए ट्रांसफर करेगा. फॉर एग्जांपल, इफ आई हैव एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, आई वांट टू गिव माय एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस टू लेट्स से पंचमी. सो वी आर टू बैक्टीरियाज, वी डू कंजुगेशन अंडर अनफेवरेबल कंडीशन. इट विल फॉर्म मल्टीपल कवरिंग्स ऑन द आउटसाइड एंड डू स्पोरुलेशन. इट विल ऑल्सो मूव विद द हेल्प ऑफ फ्लैजेला. फ्लैजेला इज मेड अप ऑफ अ प्रोटीन विच इज रेफर्ड टू एज फ्लैजेलिन. लेट अस नाउ कम टू द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया विच हैव बीन क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ देयर शेप. Bacteria have various shapes. We classify bacteria on the basis of their shape. If a bacteria is round, which usually happens in streptococcus, जिससे हम एक enzyme निकालते हैं जिसका नाम होता है streptokinase, staphylococcus जिसमें grape की तरह clusters होते हैं, diplococci जिसमें दो दो होते हैं, micrococcus जैसा ऐसा दिखाई देता है आपका, micrococcus होता है ऐसा, diplococci होगा दो ऐसे, streptococcus generally chain में होते हैं like that, Staphylococcus grape-like clusters में होते हैं. Is that clear everyone? So, coccus is spherical or oval in shape. Micrococcus, diplococci pneumonia cause करते हैं. Streptococcus chain में लगता है. Staphylococcus grape-like clusters में लगते हैं ऐसे. Staphylococcus आपको ऐसे नजर आएंगे. Grape-like clusters. Staphylococcus ऐसा. You will find Staphylococcus like this. Is that clear? That is cocci. What is it called? Cocci. Let us now come to bacillus. अगर bacteria rod shape का हो जाए, if the bacteria becomes rod shape, is that clear? Mickey जी पूछ रहे, ma'am, does the exchange of material between bacteria occur through pili? Yes, it is called the sex pilus and it occurs through the pilus, that is conjugation. Is that clear? Sudeep beta, chapter wise marking for NEET Pewani ma'am ने बहुत lectures लिए हुए हैं बच्चे, आप एक बार देख लो. Bacillus, Thermophilus, Aquaticus, right? Bacillus, Diplococci, Diplobacillus, Streptobacillus, Bacillus amyloliquefaciens, Bacillus, flagella हो सकता है या नहीं हो सकता? Rod shape के होंगे. किस shape के होंगे मेरे बच्चों? Rod shape के. So if it is rod shape, it will be referred to as Bacillus. अगर comma shape के हुए, comma shape, comma, comma डालते हैं? Yes. Is that clear everybody? Comma. ठीक है, तो अगर comma shape के हुए तो उनको हम क्या कहना पसंद करेंगे? अगर वो comma shape के हुए, what do we call them? We call them vibrio. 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 एक सेकंड, मेरा फोन ना नीचे स्लिप करता रहता है बेटा टेबल पे, तो फिर that's the reason why I'm not able to read your comments sometimes. Vibrio, that's a comma shape. Is that clear? Vibrio cholera. और अगर वो spiral हुए, एक sexually transmitted disease है जिसका नाम है syphilis. अगर वो इस shape के हुए, इस shape के, spiral. Spiral, right? That's called spiral. For example, इसका example लिख लीजिए. थोड़ा सा extra पढ़ा रही हूँ, but exam में 12th में पढ़ाऊंगी आपको. बहुत exam में आएगा. Treponema, थोड़ा बड़ा करके लिखती हूँ, दिखाई नहीं दे रहा शायद आप लोगों को. It is called Treponema palladium. Treponema palladium. Treponema palladium. Is that clear? Vibrio आपका comma shape होता है. Bacillus आपका इस shape का होगा. Is that clear everybody? So I repeat again after me. Say that after me. There are four types of bacteria dependent on shape. If they are round, it's called as cocci. They could be streptococcus. If it's chain, they could be staphylococcus. If it's a grape-like cluster, it is staphylococcus, right? If it's a grape-like cluster. Second one is bacillus, where it is rod-shaped bacteria. Bacillus amyloliquefaciens, diplobacillus, streptobacillus. If it's comma-shaped, it's called as vibrio cholera. And if it's a spiral one, it is usually referred to as spiralum. Example is Treponema palladium, which causes syphilis. Is that clear everybody? So this was about the various shapes of bacteria. Let us now move ahead.
ओल्डेस्ट बैक्टीरिया, सबसे पहले जो बैक्टीरिया है आपको पता है, आर्कियोलॉजी। आज मैं एक सुबह बहुत अच्छी न्यूज़ पढ़ रही थी, टर्की का कैपिटल है इस्तांबुल, इस्तांबुल में एक प्लेट मिली है विच इज़ द ओल्डेस्ट, आई थिंक सिग्मा SI 21.7 नाम है। आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू इंटरेस्टेड इन आर्कियोलॉजी, बट आर्कियोलॉजी रियली फैसिनेट्स मी। एंड उसमें एक प्लेट मिली है म्यूजियम ऑफ इस्तांबुल में, जिसमें ओल्डेस्ट लैंड सर्वे के बारे में पता चला है, पाइथागोरस थ्योरम और कैसे ट्रायंगल्स यूज करके लैंड सर्वे किया। क्या किसी ने वो प्लेट के बारे में पढ़ा? SI 21.7 शायद ऐसा ही कुछ नाम है उसका। तो सबसे पुराना होता है आर्कियोलॉजी, सिग्मा रूल। यस सुब्रन यादव, यस यस यस, वो प्लेट मिली है। एंड देन दे हैव बीन एबल टू फाइंड आउट कि कैसे लैंड सर्वे हो रही थी। दिस इज आई थिंक बेबीलोनियन टाइम की प्लेट है वो, पढ़ना उसके बारे में। बेबीलोनियन टाइम, इमेजिन अर्लीस्ट ज्योमेट्री, कैसे मतलब मच बिफोर देन वी थॉट पीपल वर यूजिंग ज्योमेट्री। यस एवरीबडी, SI 21.7 जागृति, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। सो आर्कियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ एंशियंट ओल्ड फॉसिल्स। उसके पीछे की लैंग्वेज में जो सबसे बड़ा बड़ा लिखा है सिर्फ वही डीकोड नहीं कर पाए हैं, बाकी सब कुछ डीकोड कर लिया है। इट इज सुपर अमेजिंग, यू शुड रियली रीड अबाउट, इट्स वेरी फैसिनेटिंग कैसे एक साइंटिस्ट ने उस प्लेट के बारे में इतने साल लगा के ढूंढा। सो आर्कियोलॉजी इज प्रिमिटिव, इज ओल्ड। तो जो सबसे पुराने बैक्टीरिया हैं, जो फॉसिल एक्सप्लोजन के पास पाए जाते हैं, जो बॉटम ऑफ द ओशंस में भी रह सकते हैं, जहाँ पे यू नो गर्म पानी मिट्टी से निकलता है, धरती से निकलता है, विच इज रेफर टू द हॉट सल्फर स्प्रिंग्स, वहाँ भी पाए जाते हैं, देयर रेफर टू द आर्की बैक्टीरिया। वन सेकेंड, लेट मी जस्ट हैव सम वाटर। थैंक यू सो मच। राइट, सो दे आर द सिंपलेस्ट एंड द मोस्ट प्रिमिटिव, दिस वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट। इनकी सेल वॉल में स्पेशल म्यूरामिक एसिड और पेप्टिडोग्लाइकन्स नहीं होते हैं, दे हैव पॉलीसैकराइड्स एंड प्रोटीन्स जो इनको बहुत हाई टेम्परेचर पर भी स्टेबल रखती है, बहुत हाई टेम्परेचर पर भी दे आर ऑफन स्टेबल। डिड यू अंडरस्टैंड दिस? दे आर थर्मोफाइल्स, ये गर्म टेम्परेचर पर रह सकते हैं, दे आर थर्मोफाइल्स। ये एसिडोफाइल भी होते हैं, एसिडिक एरिया में भी रह सकते हैं एसिडोफाइल्स। नॉर्मल बैक्टीरिया और नॉर्मल सेल्स यहाँ पर नहीं रह सकते, इनकी मेम्ब्रेन में लिपिड्स होते हैं, लिपिड ब्रांच चेन लिपिड्स। सो दे आर एबल टू मेंटेन द स्ट्रक्चर ऑफ द मेम्ब्रेन इवन एट वेरी हाई टेम्परेचर। ये ओल्डेस्ट लिविंग फॉसिल्स है। फॉर एग्जाम्पल, एक बैक्टीरिया है टैक पॉलीमरेज, टैक आर्किए बैक्टीरिया। ये हैलोफाइल्स भी होते हैं, बहुत सॉल्टी एरिया में रह सकते हैं, थर्मोफाइल्स होते हैं, एसिडोफाइल्स होते हैं। दैट इज बिकॉज दे हैव ब्रांच चेन लिपिड्स, दे आर वेरी वेरी स्टेबल एट वेरी हाई टेम्परेचर ऑल्सो। सॉल्टी लेक्स में रहने वाले, डेड सी में पाए जाने वाले हैलोफाइल्स, हॉट सल्फर स्प्रिंग्स, थर्मो भी और एसिडो भी, थर्मो भी और एसिडो भी, और दलदल में रहने वाले, मार्शी एरियाज में रहने वाले, जब एवोल्यूशन हो रहा था, मीथेन गैस प्रोड्यूस करने वाले मीथेनोजेंस, मीथेन गैस प्रोड्यूस करने वाले मीथेनोजेंस, हॉट सल्फर स्प्रिंग्स में रहने वाले थर्मो एसिडोफाइल्स और हैलोफाइल्स। थर्मो एसिडोफाइल्स का एक और एग्जाम्पल देती हूँ आपको, थैक थर्मोफिलस एक्वेटिकस, थर्मोफिलस Aquaticus, ये नाम। Is that clear? So methanogens are present in the guts of several ruminant animals such as cows and buffaloes. आ जाइए यू बैक्टीरिया पे, रियल बैक्टीरिया, यू बैक्टीरिया पे आ जाइए। क्या नाम है? यू बैक्टीरिया, यू। तो सबसे पहले कौन सा पढ़ा हमने? अनुष्का भारती। पॉलीसैकेराइड्स आर आर कार्बोहाइड्रेट्स विद अ लॉट ऑफ सैकेराइड्स, मोनोसैकेराइड इज जस्ट वन, राइट एवरीबडी? वो तो बेटा मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ इन इन बायोमोलिक्यूल्स। सो बेटा आपका ओल्डेस्ट बैक्टीरिया कौन है? आर्किए बैक्टीरिया। और अभी वाले बैक्टीरिया क्या है आपके? अभी वाले यू बैक्टीरिया। एंड ऑब्वियसली ये जो आप मिथेनोजेंस कह रहे हो, ये आज की डेट में काओ के गट में भी मिलेंगे, क्योंकि काओ के गोबर में भी गोबर गैस प्लांट होता है। इसको काओ के गट में जब ये पाए जाते हैं तो इसको र्यूमेनोकोकस कहते हैं, जब ये मीथेन प्रोड्यूस करते हैं तो इसको मिथेनोकोकस कहते हैं, मिथेनोकोकस। पर जो काओ के गट में पाए जाते हैं उसको रूमेनोकोकस कहते हैं। तो ओल्डेस्ट बैक्टीरिया अगर आर्किए है, रियल बैक्टीरिया, यू का मतलब होता है ट्रू, बैक्टीरिया का मतलब होता है बैक्टीरिया। प्रोकैरियोट्स, प्रो का मतलब होता है बिफोर, आर्किए का मतलब होता है ओल्ड। तो आपको ऐसे याद रखना है, दीज आर द ट्रू बैक्टीरिया।
इनकी सेल वॉल बनी हुई है पेप्टिडोग्लाइकन्स की. उनकी सेल वॉल में क्या था? लिपिड्स. इनकी सेल वॉल में क्या था? सेल मेम्ब्रेन में क्या था? लिपिड्स थे. लिपिड्स यहां पर क्या है? यहां पर पेप्टिडोग्लाइकन्स है. इनके पास फ्लैजेला है. ये दे आर एबल टू मेक देयर ओन फूड. दे आर ऑटोट्रोफिक. दे कैन आइदर बी वन सेल, दे कैन फॉर्म अ कॉलोनी, राइट, और दे कैन ऑल ऑफ देम कैन बी लॉन्ग फिलामेंटस टेरेस्ट्रियल एल्गी टाइप भी हो सकते हैं. मोस्ट इंपॉर्टेंट, यू बैक्टीरिया जो है वो एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को फिक्स कर सकता है. इट इज अ बैक्टीरिया बट इट कैन फिक्स द एटमॉस्फेयरिक नाइट्रोजन बिकॉज देर आर थ्री थिंग्स विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एनी लिविंग ऑर्गेनिज्म. दे आर द मैक्रो न्यूट्रिएंट्स. ज्यादा चाहिए होते मैक्रो लार्ज न्यूट्रिएंट्स. सो क्या होते हैं बेटा मैक्रो न्यूट्रिएंट्स? एन पी के, राइट, नाइट्रोजन फॉस्फरस पोटेशियम. नाइट्रोजन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज अ पार्ट ऑफ डीएनए. रिमेंबर सेल. इनसीपिएंट मीन्स ओल्ड न्यूक्लियस. कोई बच्चा डाउट पूछ रहा है मैम व्हाट इज इनसीपिएंट? ओल्ड फिब्रिलर फाइबर की तरह. सो ये एनपीके, दैट इज वाई सर्टन बैक्टीरिया लाइक नोस्टॉक एनाबिना दे कैन फिक्स एटमोस्फेरिक नाइट्रोजन. वेरी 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 इंपॉर्टेंट. नाइट्रोजन फिक्स कर सकते हैं बिकॉज वी नीड नाइट्रोजन. एवरी सेल रिक्वायर्स नाइट्रोजन. हर एक सेल में डीएनए होगा. डीएनए में नाइट्रोजनस बेस पेयर होंगे एटीजीसी. एटीजीसी आर नाइट्रोजनस बेस पेयर. सो यू बैक्टीरिया हैज द एबिलिटी टू फिक्स नाइट्रोजन. दैट इज व्हाट इट अकर्स इन इन एनाबिना इन नोस्टॉक. दे आर ऑटोट्रोफ्स. दे आर कीमो ऑटोट्रोफ्स. दे आर हेटेरोट्रोफिक. अगर वो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस सच एज नाइट्रेट्स नाइट्राइट्स अमोनिया को यूज करें तो क्या कहलाते हैं वो? कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया. डेड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स को ईट करते हैं. दैट इज व्हाई दे डू रिसाइक्लिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स. यस, ऑल द डेड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स आर डाइजेस्टेड बाय बैक्टीरिया. दिस इज अ डेड decaying organism. It is recycled by bacteria. So if it has nitrogen, it will be given back to the atmosphere. Fixing nitrogen is very important. Did you understand? Recycle करते हैं. Fungus recycle करती है और bacteria recycle करते हैं. Super clear, Alamelu. Everybody, are you understanding? Who are the ones who can do this nitrogenation process? Nitrosomonas is a bacteria. Nitrococcus is a bacteria. Biota is a bacteria. Theobacillus is a bacteria. But why don't you have to remember the names? कौन nitrogen करता है? कौन nitrogen fixation करता है? Because when you come to class 12, I don't want you to remember this in class 11. It will not be asked from this chapter. You will do nitrogen cycle in ecosystem. Right, in your ecosystem topic, I will teach you in detail nitrogen cycle that time. But at least remember the bacteria now. Nitrosomonas, Nitrococcus, Biota, Theobacillus, heterotrophic, the ones who cannot make their own food from chemicals bhi nahi bana sakte, photosynthesis bhi nahi kar sakte, cyanobacteria, blue-green algae, cyanobacteria, autotrophic. Autotrophic hai, likho, this you write down. Chemosynthetic. Nitrosomonas, Nitrococcus, heterotrophic, right? They have to eat the dead decomposing ones. They cannot make their own food. They are not capable of making their own food. Blue-green algae, cyanobacteria. Why this heterocyst is there? I told you in the beginning also. Anybody? Why heterocyst is highlighted? Very important. Why heterocyst is highlighted? बताइए व्हाई हेटरोसिस्ट इज हाइलाइटेड ऑन योर स्क्रीन्स गाइस. कम ऑन, बिकॉज दिस हेटरोसिस्ट हेल्प्स इन नाइट्रोजन फिक्सेशन. तृप्ति सिंचना, वेल डन. कविता जागृति, वेल डन. देयर आल्सो नोन एज ब्लू ग्रीन एल्गी, पर ब्लू ग्रीन एल्गी एक गलत नाम है. इट इज अ मिसनोमर. गलत नाम है क्योंकि ये एल्गी नहीं है, ये बैक्टीरिया है. इट्स अ बैक्टीरिया. पता नहीं था, वी डिड नॉट नो अबाउट इट. इट इज नॉट एन एल्गी, इट इज अ बैक्टीरिया. बहुत सारे हैबिटेट्स में पाए जाते हैं, राइट. थोड़ा सा मॉइस्चर चाहिए, टेम्परेचर चाहिए.
और ऑल्सो साइनोबैक्टीरिया सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाते हैं विद पाइन ट्रीज, विद साइकस रेवोल्यूटा, बेसिकली साइकस रेवोल्यूटा के साथ. यस एवरीबडी, इज दैट क्लियर? एक्सलेंट एक्सलेंट, आर यू गेटिंग? वेल डन, वेरी वेल डन, दिस इज सो नाइस. सो आई एम लाइक सो हैप्पी जब आप लोग इतना अच्छा आंसर देते हो ना, देन आई एम लाइक यस दिस इज सो कूल, माई किड्स आर डूइंग वेरी वेल, सुपर ऑसम. डन नाइट्रोजन फिक्सेशन. ठीक है, कोई कमेंट पढ़ लेती एक बार, कोई आ तो नहीं रहा, प्रॉब्लम सब बढ़िया चल रहा है. अब एक चीज और बता देती हूँ बेटा, जहां पर भी पॉल्यूशन होगा ना, नाउ सपोज यहाँ पे आपने ये आपके फील्ड्स हैं, तो आपके फील्ड्स में आपने डाला मैन्योर, दिस मैन्योर वेंट इन टू ओवरफ्लो कर गया, एक्स्ट्रा आपने फर्टिलाइजर डाले और ये ओवरफ्लो करके इट वेंट टू दिस वाटर बॉडी. तो इस वाटर बॉडी में नाइट्रोजन बहुत इंक्रीज हो जाएगा बिकॉज फर्टिलाइजर्स में एनपीके होता है. दिस इंक्रीज इन नाइट्रोजन इन द लेक और द वाटर बॉडीज विल कॉज एल्गल ब्लूम, एल्गी बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी, विच इज कॉल्ड एज एल्गल ब्लूम. एंड दिस ओवरफ्लो एंड मूविंग इज बेसिकली कॉल्ड फर्टिलाइजर रन ऑफ, फर्टिलाइजर रन ऑफ, राइट? लीचिंग कब होता है? वेन इट गोज डाउन, दैट इज कॉल्ड लीचिंग, इट इज कॉल्ड एज फर्टिलाइजर रन ऑफ. सो दिस इज वॉट इज रिटन, that they bloom in polluted waters, algae, whenever there is sewage, whenever there is excess manure, whenever there is excess fertilizer, right, they really bloom, that's called the algal bloom, cyanobacteria blue green algae. And obviously this heterocyst is meant to fix atmospheric nitrogen, that is why blue green algae is very good manure. Because it will help the farmer in increasing the yield because there is nitrogen. Can you see? Have you seen this? So many times we've seen ponds which are all green. How many of you have seen it? I've seen it. And obviously, when the algal is blooming in the water, there is excessive algae. But obviously, I have seen it, excessive algae in water. It is going to decrease the oxygen of water. This decrease of oxygen of water is called eutrophication, because of which aquatic animals can die. Because of which aquatic animals can die. So did you understand how it starts? It starts with fields having gotten fertilizer or manure. There is increased fertilizer or manure in the field, which is called this fertilizer runover. Excess fertilizer enters the lake. What happens when it enters the lake? It will cause algal bloom, which is going to cause eutrophication. One you on my chat section. Because of the presence of chlorophyll A, the photosynthetic autotrophs, right? They show different morphological forms. अलग अलग टाइप की बहुत सारी एल्गी उगती है, दे आर ऑल ग्रीन इन कलर बिकॉज ऑफ क्लोरोफिल ए. कई एल्गी यूनिसेलुलर होती है विच इज क्लोरोकोकस, सम ऑफ देम आर कोलोनियल वॉलवॉक्स माइक्रोसिस्टिस, कई लंबे लंबे फिलामेंट्स में होती है, नोस्टॉक एनाबीना स्पायरोगायरा, और जनरली दे आर कवर्ड बाय जेलेटिनस शीथ. स्पायरोगायरा इज एल्गी, वॉलवॉक्स इज एल्गी, Chlorococcus is bacteria, Nostoc is bacteria, Anabaena is bacteria. Remember, algal bloom can be because of bacteria, which is cyanobacteria. Algal bloom can be because of algae. Chlorococcus is unicellular bacteria. Colonial microcystis is bacteria. Wallwax is algae. Nostoc Anabaena is bacteria. Spirogyra is algae. Is that clear? Both of them can cause algal bloom. बैक्टीरिया भी और एल्गी भी, जिसकी वजह से वाटर कम हो जाएगा. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, वी कम टू समथिंग विच इज कॉल्ड एज पीपीएलओ, जिसका नाम होता है प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म. हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं, हिस्टोन एंड नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स विच हेल्प इन रैपिंग अप ऑफ द डीएनए. प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, वेरी इंपॉर्टेंट, स्मॉलेस्ट लिविंग सेल, दे आर द स्मॉलेस्ट लिविंग सेल.
इज दैट क्लियर? सबसे छोटे प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, इनके बाहर सेल वॉल नहीं होती है, दे लैक द सेल वॉल, दे कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन. इनका साइज होता है 0.1 to 0.3 mm. अंडरस्टूड? मोस्ट ऑफ द माइकोप्लाज्मा पैथोजेनिक डिजीज कॉज करते हैं ह्यूमंस में, प्लांट्स में, एनिमल्स में. दे कॉज डिजीजेस. इनका नाम है प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म. सेल वॉल नहीं होती है, दे कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन, नो सेल वॉल, थ्री लेयर्ड मेम्ब्रेन होती है, इनमें सेल वॉल नहीं होती है. वेरी इंपॉर्टेंट. सो लेट अस डू अ वेरी क्विक रिकैप इन द नेक्स्ट टू मिनट्स. क्विकली रिकैप, हमें मेंटी भी करना है, जल्दी से आज का रिकैप करते हैं. तो आज की क्लास हमने स्टार्ट की थी यहाँ से. रिकैप में मैंने आपको मोनोरॉक की करेक्टरिस्टिक्स बताई हैं. डन एवरीबडी, प्रोकैरियोट है, न्यूक्लियोइड है, नेकेड है, 70S राइबोसोम्स होते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं होता है, गॉल्जी अपैरेटस, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है, राइबोसोम्स होगा सिर्फ 70S. उसके बाद मैंने आपको क्या बताया, आई टोल्ड यू अबाउट वेरियस फॉर्म्स ऑफ डिविजन. मैंने आपको बताया दैट दे विल डू फिशन, बट कॉन्जुगेशन होगा थ्रू द सेक्स पाइलर्स, दैट इज द सेक्सुअल फॉर्म वेयर टू बैक्टीरिया आर गोइंग टू एक्सचेंज द इन्फॉर्मेशन. अंडर अनफेवरेबल कंडीशन स्पोर्स फॉर्म करेंगे, फ्लेजिला जो है वो फ्लेजिलिन का बना हुआ होता है. राउंड शेप होगा, कोकस चेन्स में लगेंगे, स्ट्रेप्टोकोकस ग्रेप लाइक क्लस्टर्स होंगे, स्टेफिलोकोकस. इफ इट इज रॉड शेप वी गोना कॉल इट बैसिला, इफ इट्स कॉमा शेप वी गोना कॉल इट विब्रियो, एंड इफ इट इज स्पाइरल वी आर गोना कॉल इट स्पाइरिलम. देन मैंने आपको आर्के बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया बताया, बट आर्के बैक्टीरिया में मैंने आपको मिथैनोजेंस बताए, थर्मोएसिडोफाइल्स और टैक पॉलीमरेज प्रोड्यूस करने वाला थर्मोफिलस एक्विटिकस बताया, और हैलोफाइल्स बताए, यूकैरियोट्स बताए, मैग्नम बताया, यूनिसेलुलर कॉलोनियल बताया, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन फिक्सेशन बताया, ऑटोट्रोप्स बताए, नाइट्रोजन फिक्सेशन के टाइप्स बताए, बिगियोटा बताए, नाइट्रोकोकस बताए, नाइट्रोसोमोनास बताया, राइट, डेड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स के टाइप बताए, आई टोल्ड अबाउट साइनोबैक्टीरिया, एल्गल ब्लूम के बारे में इन डिटेल बताया, एंड वी फाइनली एंडेड अप विद माइकोप्लाज्मा. डन डन डन. How many of you are ready for this super duper amazing Mentimeter? Done? Gelatinous sheath क्या होती है बेटा? Bacteria को आपस में चिपकने के लिए. अगर आप गुलाब जामुन खाएंगे तो आपके हाथ कैसे चिपचिपे हो जाते हैं? So the bacteria on the outside have a mucilage covering which makes various bacteria stick to each other so that bacteria can form a colony. Right? एक colony बना पाए, आपस में stick कर पाए. That is the mucilaginous sheath. Yo everybody! Everybody. अब आ जाइए हमारे नीट के प्रो सब्सक्रिप्शन पे. दिस इज रियली अ लाइफ चेंजिंग सब्सक्रिप्शन. ट्रस्ट मी व्हेन आई से दिस. आई एम स्पीकिंग टू यू एज एन एल्डर टीचर, एज योर मेंटर, एज योर गाइड, एज योर कॉन्फिडेंट, एज समबडी हुम यू ऑफन रेफर टू एज मॉम. मैं आपको पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ, दिस इज लाइफ चेंजिंग. दिस रियली इज लाइफ चेंजिंग. आप सोचिए, इंग्लिश हिंदी बैचेस, पीसीबी कंप्लीट, दिस इज द बिगेस्ट थिंग, अनलिमिटेड माइक्रो कोर्सेज, एक टॉपिक को हजार बार पढ़ो, लाइव पढ़िए 20 hours per week along with Vani Ma'am's classes, 14 books home delivered, हर एक बुक पे QR कोड, QR कोड को क्लिक करो, स्कैन करो, आ जाओ लेक्चर्स में, 20 tests, 150 क्लास के लिए क्लास टीचर्स, तीन तीन चार चार, अनलिमिटेड डाउट्स पूछो इन क्लास, पोस्ट क्लास, एंड लुक एट द प्राइस, लुक एट द प्राइस. The code is VD Pro, you know it. But with this KVPY is free. With this term 1, term 2 is free. With this crash course is free. Sirf KVPY lena hai. Code is VKVPY. Before I come to Menti, let me show you how do you have to go here. So ye aapki class chal rahi hai. Right here, this is your class which is going on. Just below the class, there are the links which will directly take you there. ये लिंक है VKVPY का. वानी मैम की क्लासेस चाहिए, वानी मैम की मेंटरशिप चाहिए, यू नीड टू अप्लाई वानी मैम्स कोड. कोड है VKVPY और प्रो मेंबरशिप के साथ एवरीथिंग इज कॉम्प्लीमेंट्री. आपको पता है, ट्राई दिस वीडी प्रो कोड है, ट्राई दिस फॉर 1 month पे क्लिक कीजिए वीडी प्रो. इफ यू वॉन्ट माई क्लासेज एंड माई मेंटरशिप, ओनली यूज द कोड वीडी प्रो. आ जाइए आज के मेंटी पे, 5151 6065. चलो 5151 6065. चलिए
5151 6065. Starting at 5, 4, 3, 2, quick. And question number 1. This is a very easy question. Most common conjugation is not common, sexual reproduction is not common, most common is asexual. Bacteria kab se sexual reproduction karne lage, most common is asexual reproduction. Well, the question number 2, chaliye easy hai. Why bacteria like alternation of generation? Haploid, diploid, diploid, haploid, haploid, diploid, diploid, say haploid, haploid, diploid. Ye alternation of generation. Chalo. The reason why bacteria lack alternation of generation is neither syngamy nor reductional division. Beta, alternation of generation kab hoga? Jab n or n gamete milega. Jab n or n milega to 2n banega. 2n se fir kya banega? N banega. Is that clear? That is only alternation of generation na. N or n mila, 2n ban gaya. 2n, that is syngamy. Syngamy is double diploid ho gaya. Then again it needs to do meiosis. Aisa to bacteria mein kuch hota hi nahi. Bacteria to sirf divide karta rehta hai. That is the reason why it's not happening. Question number 3, well done. Chalo. Come on, just now you can't do a mistake. Apne notes ko flip hi maar lo, notes ko flip maar lo, abhi karaya hai, abhi. Atmaram, Chitrak, Deepak Navik, Rubesh, Harshita, Bashir boys. बेटा क्लास तो 2 आवर्स की होनी थी, बट हमारा सिलेबस इतनी स्पीड से जा रहा है, तो 2 आवर्स की क्लास में क्यों करेंगी? क्यूमोसिंथेटिक, थैंक गॉड, राइट? क्लास तो होनी थी 2 आवर्स की. मैं सोच रही थी 1 घंटा आपको लड्डू बनाना सिखाऊं, पर मुझे लड्डू बनाने आते नहीं है, तो मैं सोच रही थी अब साथ मिलकर लड्डू बनाएंगे. सिलेबस तो खत्म हो रही है. अवधेश, चलिए 5151 6065. Everybody on your screens. So the question is, photosynthetic pigments of cyanobacteria, blue green algae include A, B, C, D options on your screens, please. Hey Ritika, come on everybody, on your screens please, quick. Photosynthetic pigments of cyanobacteria, blue, green, chlorophyll A, carotene, xanthophylls, all of them are there in photosynthetic. All 3 of them are there. All of these. Next question. And the last one for today. Very nice speed. Monday, come prepared for a test. Why do we use cyanobacteria in agricultural fields? It's a simple question.
It's a very easy question. We've done it before. Well done. Nitrogen fixation. फोटोसिंथेसिस नहीं, एल्गल ब्लूम के लिए थोड़ा ना खेती में लगाएंगे, एल्गल ब्लूम कर दो, एल्गी खिलाएंगे लोगों को, एल्गी चाट मसाला, हाँ एल्गी दो प्याज़ा, ऐसे थोड़ा ना खिलाना है, एल्गी की खेती होगी, एल्गी खरीद के आओगे, चलो चलो चलो, एल्गी के परौंठे, एल्गी इडली, एल्गी वड़ा, एल्गी पाव, हाँ वड़ा पाव की जगह एल्गी पाव, एल्गी पाव, एल्गी पाव, एल्गी पाव, ऐसे करना है. नाइट्रोजन फिक्सेशन, मैंने आपको मैक्रो न्यूट्रिएंट्स बताया था, एनपीके बताया था, क्या खिलाना है, एल्गी खिला. अनुष्का वेरी सून बेटा, पर छोटे बोट बड़े बोट से सच में फर्क नहीं पड़ता. अच्छा अपने दिल पे हाथ रख के बताओ, कोई फर्क पड़ता है बताओ. वाणी मैम वही है, एनर्जी वही है, क्लास वही है, पढ़ाना वही है, क्या डिफरेंस है बताओ. वेरी नाइस शांभवी, आई एम सो प्राउड ऑफ यू. सच्ची बता दो, कोई फर्क पड़ता है? नो ना कर दो, नो मैम आज तो वाणी मैम का दिल खुश कर दो. नहीं कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा, आपकी अगर फीलिंग है ना पढ़ाई में, यार पढ़ना है मतलब मैम से पढ़ना है, अपने चैनल पे पढ़ना है, हमारा चैनल, क्या फर्क पड़ता है. और मैं तो सच बता रही हूँ, मतलब मेरे को तो यार बरगद के पेड़ के नीचे बढ़ा दो, मैं आप सबको बिठा के हाथ में माइक लेके बेस्ट क्लास होगी वहां, कोई फर्क नहीं पड़ता. यस सुशांति का कह रही, मैम डू यू बिलीव इन फास्टिंग? आई बिलीव इन वन थिंग, जो आपको अच्छा लगे वो करो, करो मन की सुनो सबकी, आपको अच्छा लगता है करो. फास्टिंग इज साइंटिफिकली वेरी गुड बिकॉज फास्टिंग लाइसोसोम्स को एक्टिव करवाती है जो आपकी बॉडी के डेड सेल्स को खाते हैं. सो आपको अगर लगता है कि यार इफ इट इज गिविंग यू हैप्पीनेस, डू इट. यस एवरीबॉडी, तोशिका बंद पूछे, परफेक्ट हो, ये रहा हमारा लीड अबाउट, परफेक्ट हो, सुनो सबकी, करो मन की, आपको जो अच्छा लगे वो करो यार, क्या फर्क पड़ता है. Unless you're not hurting somebody, unless you're not doing something which is bad. Vanshika, Mickey, and Kavi, Pihu, Avi, Prisha, Sriya, Hasiba, such lovely names today, and Abdullah. Yes, so take care. Love you. Lots of love. Bye bye. See you tomorrow. Same time, same place. Hanji Vaibhav, main sare cell ki chapters dobara karwa dungi. Theek hai? और आज का क्वेश्चन तो सुनते जाओ, कहाँ जा रहे हो, रुको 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 रुको, भाग गए होंगे अभी तक. नॉटी बच्चे एकदम ट्रॉट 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 करके फटाफट क्लास से बाहर निकल जाते हैं. आज का क्वेश्चन सुनते हो जाओ. इन टू लाइंस, व्हाट इज योर लाइफ्स मिशन, टेल, आई रियली वांट टू नो, क्या करना चाहते हो, योर डीपेस्ट मिशन इन लाइफ, यार ये करना है, सम सीक्रेट एम, सम सीक्रेट, यू नो होता है, मैंने आई वॉन्ट टू ओपन अ ओल्ड एज होम, कुछ तो मतलब समथिंग लाइक दिस, सम सीक्रेट थिंग्स दैट यू हैव, टेल मी. यस, टेक केयर, बाय, वील डिस्कस हू राइट समथिंग वेरी इमोशनल इन द नेक्स्ट क्लास. लॉट्स ऑफ लव, सी यू एट 9 PM. बाय बाय एवरीवन, बाय.